हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आरके टेक्नोलॉजी में। और इस वीडियो में हम जानने वाले हैं वेबएक्स मीटिंग ऐप में आप अपनी नॉइस जो सराउंडिंग में हो रही है उसको आपको ऐसे बंद कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, यदि आप स्टूडेंट हैं या फैकल्टी हैं और आप जहाँ पढ़ा रहे हैं या पढ़ रहे हैं उसके सराउंडिंग में घर वाले हैं या मार्केट है, तो वहाँ का जो आवाज़ है, नॉइस है, वो आपके क्लासरूम में जब भी आप कोई आंसर देते हैं या क्वेश्चन पूछते हैं तो उस टाइम साथ में ही आपके चला जाता है, जिससे बोरिंग फील होता है आपको। तो उस प्रॉब्लम को आप कैसे इग्नोर कर सकते हैं, यानी उस प्रॉब्लम से आप कैसे छुटकारा पा सकते हैं, इस वीडियो में हम देखेंगे। तो इसके लिए सबसे पहले आपको क्या करना होगा, वेबएक्स मीटिंग ऐप जो है उसको आपको ओपन करना होगा। आपको इसका लेटेस्ट वर्जन जो है इंस्टॉल कर लेना होगा, यानी अपडेट आपको इस ऐप का कर लेना होगा। अब ये आपको सिंपली क्या करना होगा, सेटिंग में जाना होगा। सेटिंग में जाने के बाद से आपको ऑडियो एंड वीडियो का यहाँ पे ऑप्शन दिख जाता है। ऑडियो वीडियो का ऑप्शन में जाएंगे, उसके बाद से सिंपली आप इसको नीचे स्क्रॉल करते जाएंगे। स्क्रॉल करेंगे तो आपको एक ऑडियो का सेक्शन दिख जाएगा। यहाँ पर दिखेगा रिमूव बैकग्राउंड नॉइज़, यानी यहाँ पे आपका देख सकते हैं ये डिसेबल है। आपको यहाँ पे क्लिक करना होगा ताकि ये इनेबल हो जाए। इनेबल जैसे होगा, आपका जो भी नॉइज़ है सराउंडिंग में, आपका घर वाले हैं या कोई भी है, वो जब भी बातें करेंगे तो आपके क्लासरूम वाले को आपकी उनकी आवाज़ें नहीं सुनाई देगी। यानी आप सिंपली अच्छे से आप अपना क्लास कर पाएंगे या अपने फ्रेंड से या टीचर से कम्युनिकेट कर पाएंगे। तो उससे बहुत ही अच्छी सेटिंग है, आप इसको ज़रूर कर लें। इसके साथ ही दोस्तों, यदि आपका डाटा बहुत ही खर्च होता है तो आप यहाँ से जो सेटिंग होगा आपका देख सकते हैं, हाई डेफिनेशन वीडियो, ये इनेबल होगा। इसको आपको डिसेबल कर लेना होगा जैसे हमने कर रखा था। तो इससे आपका डाटा भी सेव हो पाएगा। तो दोस्तों, वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर ले, और चैनल पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि वेबएक्स मीटिंग ऐप से रिलेटेड बहुत सारे वीडियो हमने ऑलरेडी अपलोड किए हुए हैं, तो आपको बेनिफिट इसका मिल पाएगा। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।